डिस्पोजल गाड़ी है ये। और इधर देखो बिल्कुल प्रेस एकदम नया ब्लॉक आ गया, और इधर पिस्टन भी आ गया, और ये फर्रू मोटर गैरेज पे काम हो रहा है पूरा। और ये अन्ना है हमारा देखो, और इधर हेड भी एकदम टकाटक है साहब, हेड एकदम नयो है, और एक नोजला एकदम टकाटक है, सामान सारो धुपेड़ो है। और बड़ी ने भी पड़िया कंप्रेसर, अड़ी ने पंप पड़ियो, पुराना सामान देखो ब्लॉक और हेड अलग बढ़िया। वो चेम्बर है, वो गैस किट भी एकदम लेपाट का ले रहा है, सारा सामान लेपाट का। लेपाट तो कोई काम न हो रही हो, बिल्कुल जड़ी ने देखे जड़ी ने लेपाट ही लेपाट, बा कनेक्टिंग पड़ी। और दिन देखो पिस्टन डल रही हो, बिल्कुल काम एकदम ओके। और 2 बाकी ट्रे देखो।